मैडम बैठे मैडम। और राजू क्या हाल है तुम्हारे? बैठो ना। कितना पैसा चाहिए तुझे? है कितना पैसा चाहिए? ले तू घर का ना नौकर है, नौकर। तुम्हारे कुछ औकात नहीं है, गुलाम हो तुम, हमारे गुलाम, समझे? ये कितना पैसा चाहिए तुझे? ले कितना पैसा चाहिए? कितना चाहिए? और बता, और कितना चाहिए? कितना चाहिए? कितना चाहिए? मार कैसे मार रही थी? कैसे मार रही थी? मार कैसे मार रही थी? बदनामी हो जाएगी। किस चीज की बदनामी होगी? हाँ क्या हो गया? क्या हो गया? क्या हो गया? दीदी आप यहाँ क्या कर रही हो? क्या कर रही हो? तेरी बदतमीजियां देख रही हूँ मैं। मैडम हम सच बोल रहे हैं। सच बोल रहा है तू सच बोल रहा है? हाँ। मतलब मेरी बहन गलत हो सकती है और तू सच है? तू कैसे बोल रहा है? मैडम हम सच बोल रहे हैं। सच बोल रहा है तू? हैं? मैडम सच बोल रहे हैं। तू नौकर होके मतलब इतना ज्यादा जबान मेरे पे चढ़ा रहा है? दोबारा हाथ को उठाना बंद कर दो। क्या सच मतलब बता रहा है? हूँ, ये हाथ तोड़ क्या के फेंक मतलब दूंगा। है? बैठ जाओ यहाँ पे। अरे भाई वो मेरी क्यों बहन लड़ाई से झगड़ा कर रहे हो यहाँ पे? लगा रही है। मुंह से बात करने आती है? गरीबों पे हाथ उठाना आता है? गरीबों को क्या मतलब मैं है? उठाऊं तेरे पे हाथ? मैं मतलब ये उठाऊं कुछ तेरे भी पे बोलेगा? हाथ? मैं तेरे पे उठाऊं? अरे क्यों उसके बाद उठाओगे उठा तुम? के दिखाइए मुझ पे। क्यों उठाओगे बकवास तुम? कर रही है, मुंह से बात कर उससे। लड़की हो रही है, ये मेरे घर की नौकर है, मैं चाहे कुछ भी करूं। थप्पड़ मारेगी। अरे तो मेरी थप्पड़ बहन पे मारेगी। इल्जाम लगा रहे हैं भाई। थप्पड़ मारेगी। हाँ बोल। मेरी बहन पे इल्जाम लगा रहा हाथ है को ये। नीचे रख के बात करियो मेरे से। हाथ मतलब उठा के कुछ भी बात बोल मत ले। कर। नीचे रख के बात कर ले कुछ भी इसको। बोल ले। बकवास कर रही है। सच बोल रहे हैं मैडम। क्यों थप्पड़ खा रहा है तू? थप्पड़ खाने आया यहाँ पे? मैं भी मार लूं? नहीं मारूं? सच बोल रहा है तू। अरे मारूं? नहीं थप्पड़ खाने आया यहाँ पे? क्यों खा रहा है? हराम का खा रखा उसका? कर्जा देना है? कर मेरी बहन की बारे। मैडम हम सच बोल रहे तेरी हैं। बहन गोल्ड डिगर है। और बोल। क्या और बोल, मतलब है? तेरी बहन फालतू लड़कों मत के साथ बोल। सोना चाहती है होटलों में जाके। कुछ भी मत और बोल। बोल। कुछ भी ये है मत तेरी बोल। बहन की असलियत। कुछ भी मत बोल, ठीक कुछ भी है? मत बोल, सच बोल रहा हूँ। बैठ जा यहाँ पे। हाथ मत उठाइयो दोबारा। बकवास कर रही है। कुछ भी बोलता जा रहा है दूसरों की। या आप लोगों के सामने भाई कैमरे के आगे इस बेचारे पे क्या हाथ उठा रही है, देख लो भाई। तू खा क्यों रहा थप्पड़? वो बेचारा है और मेरी बहन गलत है। गलत तो बहुत छोटा शब्द बोल रही है। हरामण समझती है? हरामण वो है तेरी बहन। और कुछ सुनना है? ऐसा है, तमीज से बात नहीं कर कर ले। रहा। क्या करेगी? ठीक है? थप्पड़ मारेगी? मार। एक मिनट, तुझे क्यों मारूं मैं थप्पड़? मार सकती है तो मार क्यों के दिखा। मारूं? फालतू का मत बोला कर। जबड़ा ना टेढ़ा हो जाएगा जिंदगी भर, सच बता रहा हूँ। इतने रैप्टे मालूम पड़ेंगे, है। इतने रैप्टे पड़ेंगे। और मेरी बहन ऐसे है ही नहीं, जबरदस्ती तुम बनवाने में लगा हुआ है। मुंह से जितनी बात करनी है मुंह से कर ले। ये अकड़बाजी मत दिखा यहाँ पे गरीबों पे हाथ उठा के। जिंदगी भर जबड़ा टेढ़ा हो जाएगा। नौकर है वो। स्टार्ट कर यार उसका घर कैमरे भी ना को। मेरे पैसे से चलता है। भाई क्या हाल चाल है सभी की? उम्मीद करता हूँ सारे भाई लोग होंगे बहुत ही ज्यादा बढ़िया। भाई एक हरामन बहन की हरामन बड़ी बहन आ रखी है यहाँ ओ पे, भाई, समीर जो बोल रहे। एक गरीब पर अत्याचार कर रही है यहाँ पे। कैमरे के आगे थप्पड़ मार रही है तो भाई कैमरा शायद से लेट स्टार्ट हुआ है। भाई आपको बताऊं, मैं भी चप्पल उतार के मार रही थी ये। फालतू का मत बोल, ठीक है? तेरे जब मैं चप्पल को ना मारूं या कुछ भी गोबर में करूं। डुबा के तेरे को चटवाना चाहिए। तेरी ये औकात है, पता है तेरे को? क्या मतलब है? फालतू का क्या कुछ भी बोल नौकर रहा नौकर है? कर रही है? क्या नौकर नौकर तो कर रही मेरी है? घर की नौकर है वो। तो? फालतू मेरी बहन पे इल्जाम लगा रहे। अच्छा। तो मैं क्या सुन लूं? क्या करेगी? क्या करेगी? क्या करेगी? हाँ। इसकी तो गला दब के मार देना हाथ लगा चाहिए। के दिखा, हाथ लगा के दिखा। तेरे उसके बाद हाथ रह जाए ना सुबह धोने के लिए भी, तो अभी बता दियो मेरे को। बकवास कर रही है। हद हो गई है? हद हो शर्म गई कर लिया है। कर। क्या बात हुई है भाई? भैया इनकी जो बहन है हाँ? हमारी मैडम लगती है। हाँ? वो हमको कुछ दिनों से बोल रहे कि मतलब हम घर पे काम वाम करते हैं ना, तो काम करते हुए धीरे धीरे टच करती है। तेरे को टच करती है? हाँ भैया। अच्छा। और फिर कल परसों से बोल रही कि तू मेरे साथ एक रात के लिए सो जा, मैं तेरे को बहुत। उसकी बहन बोल रही है? हाँ भैया। मेरी बहन ये ऐसे है नहीं क्या बोल तेरी बहन की असलियत? मेरी बहन नहीं बोल सकती झूठ है। बोल रहा है। बिल्कुल कोरा झूठ है भाई। नौकर है, नौकर की जात ही ऐसी है। क्या पता ब्लैकमेल करने के लिए कर रहा है। सच बोल रहे हो नौकर की जात ही ऐसी है। इसकी बहन सही है, जो सिंगल कवारी लड़की है, लेकिन नौकर की जात पे पहुंच गई है। तो तेरी जात अरे कैसी ये है? एक मिनट सुन। तू किस जात की है? अरे वो जो भी है, ठीक है, तुझे बताना मुझे जरूरी नहीं लग। तो तू उनको क्यों, लोगों को क्यों बता रही है नौकर की जात? इनकी बात अरे बताना मैं जरूरी समझ इसको रही बोल रही हूँ मैं। है? तू तो जात की बात कर रही है। अरे वो जो भी बोल रही हूँ मैं, ठीक जो है? भी बोल रही हूँ। नौकर होते ही ऐसे पैसों के लिए। अच्छा। ठीक है। अच्छा। क्या पता ये मेरी बहन को ब्लैकमेल कर रहे हो? क्या रे? बोलना बोलना जो। नहीं मैडम हम ऐसा नहीं किए। आप ही की बहन मैडम बार बार बोल। गाँव से भाग के आके पैसे वैसे तेरे घर ना मैं ही चलाती हूँ। और ऐसे है, आप बीच में से हटो, ठीक है? जाओ प्लीज। कहाँ जाऊँ? कहाँ जाऊँ? मुझे इससे ना बातें कर लेने दो। ये जो है ना, तेरे घर का नौकर बकवास वो का- है या मैं हूँ? इधर आइयो।
तेरे घर का नौकर कौन है? वो है। मैं हूँ नौकर, नौकर हूँ तेरे घर का? नहीं। तो मेरे को क्यों उधर झाप? भाई ऐसा है, मैं ना रिस्पेक्ट से बात कर रही हूँ आपसे। अभी ये रिस्पेक्ट है, नौकर जात तक के ऊपर पहुंच गई है, अभी ये रिस्पेक्ट से बात कर आपको बोल रही हूँ। अभी मेरे से पहले नौकर जात को बोल वो नौकर को कैमरे में रिकॉर्ड हुआ यार, ये ना शब्द नहीं है बोलने के लिए, अब शब्द नहीं है बोलने के लिए। कंफ्यूज कर रहे हैं क्या? नौकर वो है, उसमें झाड़ अपना रोब, मेरे ऊपर रोब मत जा के यहाँ से चला जा। तेरे पिताजी ने खरीद नहीं रखी जगह, समझ आई? फालतू मत बोल लेना, मैंने इसको टाइम से मैंने सैलरी दी है। इसको घर वर सब मैंने तेरे घर बनाने के लिए पैसा दिया। सैलरी क्या नहीं मिला भैया, हम सैलरी नहीं दिए बहुत टाइम से भैया। घर बनाने के लिए सैलरी क्यों नहीं दी? उसकी तनख्वाह क्यों नहीं दी? मैंने अपनी बहन को दी है। क्या बहन को दी है? नहीं भैया, तेरी बहन नौकरानी है, ये नौकर है तेरे घर का? कौन है? मेरे पास टाइम नहीं होता, मैं जॉब करती हूँ, समझ आ रहा है? तू भी जॉब पे जाके लड़कों को ऐसे फंसा? अरे यार तू जरा कुछ भी मत बोल फालतू। टाइम किस चीज का नहीं होता? शाम को घर नहीं आती? शाम को आती हूँ। तो शाम को तेरे पास इतना टाइम नहीं अपने नौकर को बताने का? पैसे दिया नहीं दिए? मतलब मैं नौकर से बात करूँ? अच्छा, किससे करेगी? अपनी वो गोल्डीगर बहन से? मेरी बहन कर लेती है, सीखे ये सब काम निपटा लेती है। भाई आप लोग नीचे कमेंट करके बता देना इसका रवैया कैसा है, बात करने लायक भी है या नहीं है। अच्छा चल ठीक है, फालतू का मत बोल मेरे आगे। तुझ जैसे लोग ना मेरे ना खड़े भी नहीं हो पाते आसपास। खड़ी तो तू है। चल ठीक है, जल्द निकल। खड़ी तो तू है। चल, और तू सुन ले मेरे बात। लगा हाथ लगा। क्या है? मुंह पे खींच के मारूंगा। ज्यादा चौड़ा हो रहा है क्या? ज्यादा चौड़ा हो रहा है क्या? अक्कड़बाजी वहाँ दिखाइए, जा चल जाए इधर, आ जा इधर, घर ही पहुंच जाऊंगा। क्या करेगा? कहाँ जा रही है पीठ दिखा के? गलत है क्या? अपनी बहन की असलियत नहीं सुन पा रही क्या? मेरी बहन है ही नहीं। अगर ऐसी हुई तो कुछ भी बोलते रहे, मैं क्या करूं? कितने टाइम से चल रहा है सब तेरी इसकी बहन जो हरकतें कर रही है भाई? 1 हफ्ते से भैया। 1 हफ्ते से चल रहा है? तेरी बहन ऐसी नहीं है? नहीं तेरी बहन अगर ऐसी हुई और तेरी अगर जुत्ती नहीं उतरी ना, ये तेरे रैपट मारेगा। अगर मेरी बहन ऐसे हुई तो मैं उसको इतना मारूंगी, वो सजा दूंगी जो वो कभी सोच नहीं सकती। और नहीं दी तो ये तेरे रैपट मारेगा अपना जूता उतार के। जूता पहले इसको नया खरीद के दूंगा, नीचे दिखा इसके पैर, नंगे पैर आया है, पहले इसको जूता दिलवाऊंगा, फिर उस जूते को गोबर में डुबवाऊंगा, फिर बढ़वाऊंगा। डन है? मुझे मरवाएगा भाई। अगर नहीं मारा अपनी बहन के तो मैं मारूंगी। नहीं मारा तो पहले जूता दिलवाऊंगा, फिर बढ़वाऊंगा। तो मेरी बहन ऐसे हो नहीं सकता। अगर हुई तो परवरिश है हमारे घर की। अगर हुई तो तेरी परवरिश तो मैं तेरे अंदर ही देख चुका हूं। अरे यार तू रहने दे, चुप रहे, ठीक है? अगर तेरी बहन गलत हुई मारेगी, अगर तेरी बहन गलत हुई मारेगी, मैं मारूंगी ना। कैमरे के पीछे जाके खड़ी हो जाइए, वहां से अगर पीछे चलेगी तो मैं भी पीछे आ जाऊंगा, ठीक है? अभी तेरी बहन को यहाँ बुलाते हैं, सारी असलियत देखते हैं, क्या चाचा और क्या झूठा। बुला लो। जा, इसकी बहन को फोन करना है, चुप नहीं रहना। करेगा? हाँ भैया करूंगा फोन। इस अंधी के ना आंखों पे डेले जो लगे पड़े, इसके हटा के इसको दिखा इसकी बहन कैसी है। ठीक है भैया, दिखा सकता है? हाँ भैया। भाई एक बार कॉल करके बुलाते हैं इसकी बहन को, आगे जो भी होता है वीडियो के लास्ट तक बने रहना। वीडियो में जो सा भी पार्ट अच्छा लगता है नीचे कमेंट करके बता देना, आगे बहुत मजा आने वाला, लास्ट तक वीडियो को देख लेना। बाकी हम आपको मिलते हैं इस वीडियो के साथ। मैडम बैठे मैडम। और राजू क्या हाल है तुम्हारे? बैठो ना। हम बोल रहे थे कि क्या? अगर दीदी को पता चल गया तो क्या पता चलेगा दीदी को? क्या पता चलेगा? नहीं मतलब हम कह रहे थे कि अगर दीदी को पता चल गया। तुम पागल हुआ होगा तो क्या पता चलेगा उन्हें? देखिए मैडम, हम गांव से आए, हमारे मम्मी पापा को पता चलेगा ना तो फिर वो बहुत बदनामी होगी गांव में। क्या बदनामी होगी? एक बार बताओ, आज तक हम दोनों इतने दिन से साथ हैं, मैंने तुम्हारे साथ जो भी किया उन्हें पता चला तो ये बात भी नहीं पता चलने दूंगी मैं किसी को भी। मैडम हम बोल रहे थे कि आप बात को समझिए मैडम। आप क्या बात समझू? तुम मेरी बात, मैं तुम्हारी मालिक ना, तुम मेरे मालिक हो? हाँ ये बताओ मैडम, हम आपके पैर पड़ते हैं मैडम। क्या पैर प्लीज ऊपर उठो। तुम अभी यहाँ बैठो, तुम्हारे मेरी बात हुई थी ना चलने के लिए, फिर चले फिर। नहीं मैडम, हम बोल रहे एक बार सोच लीजिए मैडम। क्या सोचूं? बड़का मैडम को पता चल गया तो मैडम बहुत गलत हो जाएगा मैडम। तुम मैडम को पता क्यों चलेगा? तुम्हारे और मेरे बीच की बात है, उन्हें क्यों पता चलेगा? मैडम हम नहीं कर सकते ये सब। अभी 1-1.5 घंटे पहले तुमने मुझे बुलाया था कि मैं तैयार हूँ, अभी क्या हो गया एकदम से? मैडम हम नहीं कर सकते मैडम, आप हमको छोड़ दीजिए मैडम प्लीज। क्यों नहीं कर सकते? मैडम हमको छोड़ दीजिए। क्या छोड़ दीजिए? मैडम हम नहीं कर सकते ये सब। क्यों नहीं कर सकते? अभी तुमने मुझे 1-1.5 घंटे पहले क्या बोला था कि मैडम आ जाओ, मैं तैयार हूँ सब कुछ करने के लिए। अभी क्या हो गया? मैडम हम आपके पैर पड़ते हैं मैडम, प्लीज मैडम। पागल हो गए? ऊपर खड़े होकर बात करो, क्या दिक्कत है? अभी क्यों मना कर रहे हो? मैडम किसी को पता चला बदनामी होगी मैडम। क्या बदनामी
बदनामी होगी, काय की बदनामी, मैडम। काय की बदनामी होगी। और मैडम हम आपको उस नज़र से नहीं देखते मैडम, आप मैडम हैं, हम आपके घर में काम करते हैं, बस यही है बस। तुम पहले आराम से सोच समझ के बात करो, कोई तो बात होगी, कोई तो रीजन होगा ऐसा जो तो मेरे साथ, क्या कुछ तो बात होगी ना। मैडम हम आपको बड़ी दीदी के समान समझते हैं भाई मैडम। क्या बड़ी दीदी के समान समझते हो? क्या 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 कौन सी बड़ी दीदी? हाँ मैडम प्लीज मैडम ऐसा मत कीजिए। मैं बड़ी दीदी हूँ तुम्हारी? हैं बड़ी दीदी होगी मैं तुम्हारी? मैडम, प्लीज। अभी 1 घंटे पहले तो तुमने बोला था मैं हाँ तैयार हूँ, और अभी तुम बोल रहे हो कि मैं तुम्हारी बड़ी दीदी हूँ। मैडम प्लीज ऐसा मत इधर आओ तुम पहले, इधर आओ। मैडम क्या? प्लीज ऐसा मत कीजिए मैडम, हम आपके हाथ जोड़ते मैडम। क्या हाथ जोड़ते हैं? क्या हाथ मैडम जोड़ते हैं? प्लीज ऐसा मत कीजिए। अभी तुम 1 घंटे पहले क्या बोले थे? क्या बोले थे मुझे? क्या बोल रहे थे मैडम। कि मैं तैयार हूँ सब कुछ? आप क्या हो गए तुम्हें? क्या चाहिए बताओ ना तुम्हें। मैडम कुछ नहीं चाहिए, हमको नहीं करना ये सब मैडम। कुछ तो चाहिए होगा ना? नहीं मैडम। कुछ तो जरूरत होगी। नहीं मैडम हमको कुछ नहीं चाहिए मैडम, आप क्या चाहिए? नहीं चाहिए मैडम, आप मैं नहीं कर सकता ये क्यों सब। नहीं कर सकता? क्या रीजन है? क्या कमी है मुझ में? नहीं हाँ? मैं नहीं कर सकता ये चीज, समझा क्यों कि नहीं कर सकता? क्यों नहीं कर सकता? मैडम, मैं पागल हूँ? मैं इतनी दूर से यहाँ धूप में तेरे लिए आई हूँ? मैं पागल हूँ? हाँ पागल हूँ मैं? क्यों मैडम नहीं कर सकता? माफ कर दीजिए, बट मैडम नहीं कर सकता, मैं आपको प्यार करता हूँ ये मैडम। ड्रामेबाजी मत करिए, इतना ड्रामा देखने नहीं आई हूँ मैं। मैडम प्लीज मैडम प्लीज ऐसा क्या मत please? कीजिए। अभी तूने मुझे थोड़ी देर पहले क्या बोला? क्या बोला तू बता, क्या बोला था? मैडम क्या बोला था? प्लीज मैडम हम नहीं क्या कर बोला था? सकते चल ऐसा। क्या चाहिए तुझे? क्या चाहिए? मैडम कुछ पैसा चाहिए? नहीं मैडम नहीं 1 मिनट रुक, कितना पैसा चाहिए तुझे? बैठ जा यहाँ पे। कितना पैसा चाहिए? मैडम नहीं चाहिए हमको पैसा वैसा कुछ भी। कितना चाहिए? मैडम नहीं चाहिए। कितना पैसा चाहिए तुझे? कितना ये ले। कितना पैसा नहीं चाहिए? चाहिए। और पैसा चाहिए? और पैसा चाहिए? नहीं चाहिए ये ले। मैडम हमको पैसा वैसा। ये ले। मैडम। और पैसा चाहिए तुझे? हाँ? मैडम नहीं चाहिए हमको। तुझे जो चाहिए तू बोल ना, क्या चाहिए तेरे को? मैडम नहीं चाहिए हमको क्या पैसा। क्या चाहिए तेरे को? क्या चाहिए बता, क्या चाहिए? मैडम हम ये नहीं ले। कर सकते, आप हाथ क्यों नहीं कर जोड़ते सकते? आपके मैडम प्लीज। ये हाथ जुड़वाना आई हूँ क्या मैं तुझसे अपने? हाँ? हाथ जुड़वाना आई हूँ क्या? मैडम आपके हाथ जोड़ते प्लीज मैडम, आप मत कीजिए ऐसा प्लीज, समझा क्यों मत कीजिए? क्यों मत कीजिए जरा? क्या चाहिए क्या तेरे को? मेरे को कुछ नहीं चाहिए मैडम। क्यों? मैडम बस हम नहीं कर सकता, आप इन पैसों से सबका मुंह भी बंद कर सकता है तू? नहीं चाहिए हमको मैडम, हमारे घर में बदनामी हो जाएगी मैडम। बदनामी हो जाएगी, बदनामी हो जाएगी, काय की बदनामी, काय की बदनामी हो जाएगी? हाँ बदनामी हो जाएगी। मैडम, किस चीज की बदनामी होगी? हाँ मैडम। क्या हो गया तुझको? क्या हो गया? क्या हो गया? दीदी आप यहाँ क्या कर रही हो? क्या कर रही हो? तेरी बदतमीजियाँ देख रही हूँ मैं। आप तो ऑफिस गई हुई थी ना? ऑफिस गई हुई थी? ये क्या है नोटू? मतलब मेरी कमाई ये ऐसे फेंक रही है? अरे दीदी वो पैसे बिखर गए थे मैं। और वो तो छोड़, तू ये क्या कर रही है नौकर के साथ? मैं कुछ नहीं, बात कर रही थी मैं उससे, पैसे गिर गए थे। तू छोटी बहन है, तेरे को शर्म नहीं आ रही है सब करते हुए? दीदी मैंने कुछ भी नहीं किया, मेरी बात तो सुनो। मैं सब देख रही हूँ, सब देख रही हूँ। तुम एक नौकर पे, हमारे घर के नौकर पे जुल्म उठा रही हो। दीदी मेरी बात तो सुनो, मैंने कुछ भी नहीं किया। एक बार आप राजू से पूछ लो मैंने क्या किया। क्या किया मैंने? क्या? छोड़ तू, छोड़ तू बैठ यहाँ पे। और मैडम क्या इसकी बातों में क्यों आ गई है? मैडम हम तो मना। और मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा है, मतलब तू मेरी बहन हो, कैसी हरकत करेगी? नौकर के साथ मुंह मारने में चल रही हो। दीदी मेरा कुछ भी नहीं किया। और ये मेरी मेहनत की कमाई है जो तूने इतनी फेंक रखी है। मैं तुझे कमी में महसूस ना हो इसलिए मैं पैसे देती हूँ, तू ये कर रही है? हैं? ये इतनी गंदी हरकत तूने कहाँ से सीखी है बताना? दीदी प्लीज मेरी बात सुनो। मेरे मैडम हम तो पहले से बोल कब रहे से थे। चक्कर तुम्हारा चल रहा है? मैडम हमारी गलती कुछ नहीं है मैडम, मैम ने बोला था। तुमने बोला था? इन्होंने नहीं बोला था मैडम, हम तो मना कर रहे थे मैडम कब से। मेरी निगाह है ना बहुत दिनों से तुम दोनों पे है। मैडम हमारी गलती नहीं है मैडम। मेरी बात सुनो, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, मैं सारी तमाशा देख रही हूँ वहाँ से। वो नौकर तेरे हाथ पकड़ रहे हैं, तेरे पैर पकड़ रहे हैं, तू पैसे पे पैसे फेंक रही है। तू कमा रही है कि क्या है तेरे को? है? और ये इतनी गंदी हरकत करते हुए शर्म नहीं आ रही? दीदी प्लीज मुझे माफ कर दो। मेरी तो करम फूट गई है इतनी, मतलब ना। मैडम हम तो बोल रहे थे पहले से ही कि हम नहीं कर सकते ये सब, आपको पता चल गया। मेरी बात सुनो, मैं कुछ तुझे तो डूब के मरना चाहिए कहीं जाके मुझसे। मतलब मेरी बहन छोटी होके मेरी उम्मीद नहीं कर सकती सारे, मतलब ना तूने, ये भगवान में क्या कर सकती। दीदी प्लीज मेरी बात सुनो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, प्लीज मुझे माफ कर दो दीदी। अरे छोड़ दो मुझे। मैडम हमारी गलती नहीं है मैडम। और ये मेरी मेहनत की पैसे मैंने तेरे को किस लिए देती हूँ? पौवा कितने का आता है? पौवा इधर आना।
पौवा कितने का आता है? तेरे को शर्म नहीं आ रही? प्लीज दीदी, इज्जत, माँ बाप की, बहन की इज्जत तूने गंवा के बैठी है। पता नहीं दीदी मुझे बहुत गिल्टी फील है, प्लीज मुझे माफ कर दो। पकड़। छोड़ दे बहन, तू छोड़ दे मेरे को। अरे पकड़ना यार। कौन सा पौवा पीती है? मैं इधर आ, इधर मैं इधर नहीं इधर पीती, इधर इधर। भैया हमारी गलती नहीं है। एक मिनट रुक जा। पौवा कौन सा पीती है? मैं नहीं पीती हूँ। जल्दी बता दे, नाटक मत कर यहाँ पे। कितना पीती है? कौन सा मैं वाला? नहीं पीती हूँ, ठल्ला पीती है? ठर्रा? नहीं पीती हूँ मैं। रोयल शैक? बताओ, अरे बोल ना। ऐसे फेंक रही है। कौन सा पीती है? कौन सा पीती है? मेरी कमाई वही। अरे रुक जाओ ना 2 मिनट के लिए। क्या करी जा रहे हो? कौन सा पौवा पीती है? ब्लैक डॉग। अभी तो तू कह रही है मैं पीती नहीं। ये भी पीती है? हे भगवान। काले कपड़े पहन के काला कुत्ता ही तो पिएगी। मतलब मेरी बहन पूरी, पैसे मतलब कैसे फेंक रही थी? इज्जत गंवा ऐसे? बैठी है। ऐसे कैसे? दांत निकल रहे अब तेरे? भगवान, हैं? मैं क्या शर्म आ रही है? करती हूँ? या दांत निकालने आई है? अरे बोलेगी कुछ, चुप रहेगी यहाँ पे। चुप रहने के मिलेंगे तेरे को, चुप रहने के मिलेंगे। इधर आ। क्या चाहती है उससे? हैं? अरे बोलेगी, आजकल बोलेगी, मेरे को ये तो बता दे। शर्म तो आ नहीं रही तेरे को, है ना? अरे मुंह में जुबान है। उसके साथ एक वन नाइट स्टैंड करना चाहती थी। एक नाइट स्टैंड तेरे को करनी थी उसके साथ में, तो तेरे घर के नौकर के साथ ही मिला था क्या तेरे को? मन करे तेरे में। प्लीज दीदी मुझे माफ कर दो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। क्या करूं मैं? माफ करूं? मैं बहक गई थी। माँ बाप की नाम डुबो रखी है। प्लीज दीदी मुझे माफ कर दो, मैं बहक गई थी। इतने सारे पैसे तू लाई कहाँ से? मैं लॉकर से लाई हूँ दीदी के। कौन से लोकर थे? इधर बैठी हो जरा, बैठ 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 बैठ। मुझे नहीं पता मेरी बहन ऐसे कर सकती है। कौन से लोकर से लाई है? दीदी के पर्सनल लॉकर से। तो ये जो हवाबाजी दिखा रही है, खुद के पैसों पे घमंड दिखाना, दूसरों के पैसे पे क्यों दिखा रही है? हैं? तेरे को तेरे घर का नौकर ही मिला था, ऊपर से थप्पड़ मार रही है इसको। खड़ियो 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 खड़ियो। कैसे थप्पड़ मार रही थी? अरे मार ना। मार, मैं साढ़े तेरे मारूंगा, सच बता रहा हूँ। मार मार मार। मारेगा? मैं मारूं? तेरे मारूंगा। मार मार। कैसे मार रही थी? कैसे मार रही थी? मार कैसे मार रही थी? ऐसे? नीचे बैठ, नीचे बैठ, नीचे बैठ, नीचे। चुप, मुंह पे उंगली रख ले, चुप हो जा। भैया हम नहीं मार सकते। नहीं भैया, भैया प्लीज। आ रही है शर्म? हाँ है थोड़ी बहुत शर्म? बेच खाई है अभी भी? प्लीज दीदी मुझे माफ कर दो। अरे दीदी को तू छोड़ना, दीदी के साथ रात बिता रही थी क्या जो दीदी से माफी मांग रही है? उसको बोल चोरी। प्लीज मुझे माफ कर दो, मैडम मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। ये संस्कार है क्या तेरी बहन के? छोटी बड़ी बहस कर रही थी तू तो। मेरी बहन ऐसा नहीं कर सकती। मेरी बहन हो ही नहीं सकती। मुझे ये क्या तेरी पता बहन नहीं है, ऐसे- मुकुट लगा के आई है। मुझे क्या पता ऐसी हरकत कर रही है। बता, मैं तो खुद माँ बाप की इज्जत मतलब ना, मैं क्या बोल सकती हूँ इसको? मैं क्या इसको बोलूं? इतनी छूट दे रखी है क्या? क्या कपड़े पहन के आई है ये? हैं? ये कपड़े पहनवाते हो क्या तुम अपने घर में अपनी घर बहन में कुछ बेटियों और को? पहनती है, बाहर कुछ और पहन के आई है। बाहर कहाँ? घर से ही तो निकल के आई होगी, रोड पे थोड़ी बदलेगी। देखिए सर, ऐसा है, मैं ना जॉब करती हूँ, मुझे नहीं पता। मेरी बहन पे बहुत विश्वास था मेरे, अब नहीं है। प्लीज दीदी मुझे माफ कर दो। मुझसे क्यों माफी मांगी तुमने? माँ बाप की भी हो गई। प्लीज दीदी मुझे माफ कर दो। शर्म नहीं आ रही? माँ बाप ने तुझे इतनी मेहनत, इतने पढ़ाया लिखाया, बताओ यही हरकतें कर रही है। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। मैडम प्लीज मुझे माफ कर दो दीदी। मैं मुझसे माफी मांग। मैं क्या? प्लीज राजू मुझे माफ कर दो। मैडम हम हाथ छोड़ के बात कर ले। वैसे तू छिपा ये खाने भी दो ना, कम उसका नहीं मन है। कर रहा है। हाँ ये हरामी होगा। तेरी बहन सती सावित्री है ना? मैडम हम कुछ नहीं किया देखो, मैडम। एक हाथ से ताली कोई नहीं बजता, ठीक है? मैं बजा ये भी- सकता हूँ। ये सुन, आ रही है आवाज? आवाज आ रही है? आ रही है? एक हाथ से ताली बजती है। देखो ऐसा है, नौटंकी कर रही है, ऐसा है वैसा। अपनी बहन को नहीं देख रही कैसी है? वो ठीक है, मैंने ये ठीक उसको है। बहुत मारा मैंने। वो देख सामने तेरी बहन ने कैमरा लगवा रखा है, वो देख, वो देख। तेरी बहन, शातिर बहन, ये देख। मार साड़ी के थप्पड़ तू भी। कैमरा बंद कर लो, घर घर में युद्ध लड़ो। भेज दूं हुमायूं सेना, क्यों? युद्ध लड़ने के लिए काम आ जाएगी। क्यों? हाँ क्यों? क्या क्या मतलब है? तेरी बहन गलत नहीं है? मैं बोल रही स्टार्टिंग हूँ। में इस नौकर के थप्पड़ बरसा रही थी, गुद्दी पकड़ रही थी। अब मेरे को कह रही है क्यों? वो ठीक है। मैंने ठीक नहीं बोला। क्या बोला? मैंने इसको देखो, जो गलत है वो गलत है। अच्छा गलत है तो क्या बोलने से क्या हो गया? इसके साथ अभी इतने रैप्टे बजे इसके गाल पे, उसके साथ क्या किया तूने? उसको सेहत पे भी फर्क नहीं पड़ा। देख उसको उंगलियों से कड़ा के निकाल रही है। उसको मैंने मारा भी है बहुत ज्यादा। ठीक देखो है? कितनी चोट और लग क्या गई। चाहते हो कि दिखाओ मैं- ऊपर से नीचे जूम करके, जख्मी हो गई, फूल गई मार मार के,
है ना? मतलब है तो मेरी बहन ही ना। हाँ बहन है, आरती उतार उसकी, आरती उतार। क्या ये पराया है, इसको साढ़े के थप्पड़ मारो, है ना? है ना? है तो नौकर वो। हाँ नौकर है, ये सेठानी है। ये सेठानियों की हरकतें देखो एक बारी। मेरे को तो लग रहा है ये भी मिली हुई है इसके साथ में। कुछ नहीं मिले हुए। पहले इसको आगे कर लिया, एक रात तू बिता ले, बीच में मैं भी आ जाऊंगी। ऐसा कुछ ऐसा ही है, ऐसा ही है। बातें तो आप ऐसा ही कर रहे हो। इसको नीचे रख के बात करो, नीचे रख के बात करो। ज्यादा मत आप बोलो। कर रहे हो ज्यादा, मैं तो नहीं कर रहा। तुम्हें तमीज होना चाहिए, मैं बड़ी बहन हूँ उसकी। तुम्हें भी तमीज होना चाहिए। जिस तरह से इसको मार रहे थे ना, उसको भी मारना चाहिए था। उसकी सेहत पे फर्क पड़ा, उसकी सेहत पे फर्क पड़ा। क्यों मैंने इसको मारा? उसकी सेहत पे फर्क पड़ा। जान से मार दूं? मार देना चाहिए, मार देना चाहिए, मार देना चाहिए। क्या हो गया? हाँ मार दे। एक इकलौती बहन है मेरी। इकलौती बहन? ऐसी बहन से अच्छा तो बहन ही ना होती। मैं इसको सजा दूंगी। क्या सजा देगी? जज है क्या? 3 साल की काल कोठरी दे दियो। बकवास कर रही है। तेरी वजह से सुनने को मिल रहा है। तेरी वजह। अभी भी बहस मेरे से कर रही है। दीदी मैं बोल रही हूँ, गलती हो गई मुझसे, मैं बहक गई। मैं क्या करूँ? मैं तो ना मैं तेरे कितने सैलरी अभी लेनी है भाई? क्यों नहीं देते तेरे को पैसे? कितनी तनख्वाह लेनी है अभी इनसे? 15,000 लेने। ले ना 15,000 उड़ाने के लिए भैंचोद पैसे है, लेके निकल यहाँ से। बवाल मचा दिया है और ये मेरे पैसे हैं। तेरे पैसे है तो अपने पैसे नौकर को दे। हरामी है क्या वो? इसी काम के लिए आया गाँव से अबे तेरी बहन के साथ सोने के लिए? मैं तो तनख्वाह देती हूँ उसको, ठीक है? तनख्वाह देती है ये? कितने महीने की तनख्वाह दी है क्या इसने? 4 महीने से तनख्वाह नहीं दी मैडम। बकवास कर रही है। पैदा होते ही मर जाती तू। तू ही मार देना, जब तू कह रही है मर जाती तो क्यों नहीं मार रही? अभी तो बहस कर रही थी, जान से मार दूं, ये कर दूं, वो कर दूं, मार दे। क्या फायदा ऐसे लोगों को जिंदगी जीने का? है कोई? मैं इसको घर में देख लूंगी, ठीक है? ये घर पे देखेगी, घर पे भी देखेगी, क्या देखेगी? यहीं पर ही देख लिया आप लोगों ने। चल लेके निकल जा, निकल। चल तू मर जाके कहीं, नाक कटा के बैठी हुई है। इतना घमंड है पैसों का, पैसे भी छोड़ के चलेगी। भैया हमारी ऐसे लोगों को ना, साड़ों को थप्पड़ मार घर जाके। सच बता रहा हूँ। तेल लेने गए ऐसे मालिक। भैया हम तो गरीब है भैया, हम कहाँ उठा सकते हैं हाथ इन पे भैया। तो गरीब है तो गरीबों के हाथ नहीं होते मेरे भाई? होते हैं या नहीं होते? इधर गरीबों के हाथ नहीं होते। ये हाथ किस लिए है? रात बिताने के लिए? रात क्या बिताने के लिए? रो क्यों रहा है? ये देख लो भाई, बेचारे के साथ ऐसी चीजें हो रही है। एक बार जूम करके दिखा, आंसू टपक रहा है आंख में से। ये देख, दिखा। ये सारे पैसे रख ले तू, उठा पैसे सारे रख ले। कम से कम भाई 60, 70, 80 हजार रुपए ऐसे रोल के चली गई है। कितना पैसा भगवान जाने इनके पास। 2 नंबर का घर पे 2 नंबर का काम भी करते होंगे तो नहीं पता। बाकी भाई वीडियो को करते हैं यही पे एंड। वीडियो में जो सा भी पार्ट आप लोगों को अच्छा लगा वीडियो में नीचे कमेंट करके बता देना। बाकी ये पैसे सारे भाई राजू भाई को दे रहे हैं। बाकी ऐसी मजेदार वीडियो आती रहेगी। हम आपको मिलते हैं किसी और दिन किसी बढ़िया वीडियो के साथ। तब तक के लिए अलविदा।